बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाय एवरीवन, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिफरेंट नॉलेज। हम इस चैनल में दुआ, दवा, प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। रेनी सीजन चल रहा है और इस सीजन में कॉमन बीमारी है कोल्ड, कफ, फीवर, टाइफाइड एंड मलेरिया। सडन वेदर चेंज होने की वजह से, बारिश का पानी जमा रहने के कारण, मस्कीटो, बैक्टीरिया, वायरस के इन्फेक्शन से और भीगने की वजह से, बारिश में भीगने की वजह से, डैम्प वेदर के कारण ये बीमारी बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सबको अफेक्ट करता है। आज हम इस वीडियो में बारिश के दिनों में होने वाले बीमारी और उसके सिम्टम्स के बारे में जानेंगे और उसके लिए 5 बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके साथ दुआ और प्रिवेंशन के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो बिना देर किए चलो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। तो पहले जानते हैं कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स क्या होते हैं। ठंडा, बुखार, खांसी, नाक से पानी बहना या रनी नोज, नजला, जुकाम, गले में दर्द या सोर थ्रोट, सर धमकना या हेडेक, बदन हाथ दुखना, ये सब है इसके सिम्टम्स। आप स्क्रीन पर कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स के पिक्चर्स देख रहे हैं। जानते हैं इसके मेडिसिन के बारे में। इस सीजन का सबसे पहला और इम्पोर्टेंट मेडिसिन है रस्टक्स। अगर पेशेंट को बारिश में भीगने की वजह से या डैम्प वेदर में एक्सपोज होने की वजह से बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम, नजला, आंख, नाक, मुंह सब फूला हुआ है, छींक भी बहुत आ रहा है, पेशेंट बिल्कुल रेस्टलेस फील कर रहा है, तो आप रस्टक्स 30 दिन में 2-3 खुराक सुबह, दोपहर, शाम 2-3 ड्रॉप्स डायरेक्ट ऑन टंग या 1 चम्मच पानी के साथ लीजिए। अगर टाइफाइड का फीवर भी है, टंग ड्राई है, पेशेंट बिल्कुल बेचैन हो रहा है, रेस्ट करने से आराम नहीं मिल रहा है, मोशन में उसे अच्छा लगता है, तो रस्टक्स इज वन ऑफ द चॉइस। रस्टक्स 30 पोटेंसी दिन में 3 बार सुबह, दोपहर, शाम 2-3 ड्रॉप्स डायरेक्ट ऑन टंग या 1 चम्मच पानी के साथ 2-3 बूंद रस्टक्स 30 डालकर दिन में 2-3 बार लीजिए, सुबह, दोपहर, शाम करके। नेक्स्ट मेडिसिन है बेलाडोना 30। बेलाडोना इज अनदर प्रीडोमिनेंट होम्योपैथी मेडिसिन ऑफ रेनी सीजन फॉर फीवर एंड कोल्ड। बेलाडोना में फीवर के साथ थ्रोट पेन रहता है, थ्रोट रेड, सोर रहता है और फूला रहता है। इसमें बुखार के टाइम सर गर्म और पैर ठंडा रहता है। बॉडी अंदर से ठंडा लगेगा, लेकिन ऊपर से देखोगे तो पूरा गर्म, जैसे गर्म भाप निकल रहा है। छूने से आपको गर्म महसूस होगा। बेलाडोना में बार्किंग कफ होता है, थ्रोबिंग हेडेक रहता है और इसे भी आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार, वही सुबह, दोपहर, शाम करके 2-3 ड्रॉप्स डायरेक्ट ऑन टंग या 1 चम्मच पानी में 2-3 बूंद डाल के सुबह, दोपहर, शाम करके 3 दिन में 3 बार लीजिए। बेलाडोना का की सिम्टम्स है आंख, नाक, मुंह सब फूला रहेगा और रेड रहेगा और नाक से जो म्यूकस निकलेगा सब ब्लड आएगा। क्रोजा जो होगा उसका म्यूकस मिक्स्ड विद ब्लड। और बेलाडोना में टॉन्सिल बड़ा रहेगा, थ्रोट ड्राई रहेगा, रेड रहेगा और सो रहेगा। का मेडिसिन है ब्राउनिया अल्बा 30। ब्राउनिया में फीवर के साथ बॉडी एक रहता है, बदन में दर्द रहता है, बदन दुखता है, शरीर बिल्कुल ठंडा और चिल होता है। यहाँ में पेशेंट हमेशा सो कर रहना चाहता है, उसे जरा से भी हिलडुल में तकलीफ होता है। में पेशेंट को गर्मी से, मूवमेंट से और छूने से उसे ज्यादा तकलीफ होता है। और ब्राउनिया का कफ ड्राई रहता है, सूखा खांसी होता है, में हेडेक भी रहता है और आई में एकिंग पेन भी रहता है। अब इसे भी 30 पोटेंसी में वही दिन में 3 बार करके सुबह, दोपहर, शाम करके लीजिए। नेक्स्ट मेडिसिन है एकोनाइट 30। एकोनाइट में फीवर के साथ रेस्टलेसनेस रहता है, एंजाइटी रहता है, पेशेंट को प्यास बहुत लगता है, पानी उसे ठंडा पानी पीने में अच्छा लगता है, बॉडी एक इनटॉलरेबल रहता है। एकोनाइट में फीवर अचानक से ठंडा हवा लगने के बाद होता है। पेशेंट के बॉडी में इतना ठंडा लगता है
पेशेंट हमेशा बॉडी को कवर करके रखना चाहता है। हींग बहुत आता है, नाक से पतला पानी बहता है, नाक बंद हो जाता है, खांसी सूखा होता है, कफ बिल्कुल ड्राई रहता है। और आप इस मेडिसिन को भी वही 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम करके लीजिए। लास्ट मेडिसिन है, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इट इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट मेडिसिन ऑफ रेनी सीजन। का नाम है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम में फीवर, टाइफाइड या मलेरिया टाइप का होता है, एक पर्टिकुलर टाइम में आता है और पर्टिकुलर टाइम में जाता है। बॉडी में बर्निंग पेन रहता है, वीकनेस बहुत लगता है, रेस्टलेस लगता है, इसका तकलीफ रात में बढ़ता है और इसमें जरा से भी हिलडोल हो तो तकलीफ ज़्यादा होता है, लेकिन अगर गर्म अप्लाई करें तो उसे अच्छा लगता है। इसमें पेशेंट बॉडी अनकवर करके रखना चाहता है और पेशेंट को प्यास ज़्यादा लगता है, लेकिन पेशेंट थोड़ा थोड़ा पानी पीता है। जब उसका बुखार छूटता है तो ठंडा पसीना देता है। अगर फीवर, टाइफाइड या मलेरिया के कारण हुआ है तो आर्सेनिक उसके लिए बेस्ट मेडिसिन है। आर्सेनिक 30 को दिन में सिर्फ 2 बार लेना है, इसे ज्यादा रिपीट नहीं करना है। बाकी सारे मेडिसिन को आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार ले सकते हैं। जब तकलीफ कम जाए उसे दिन में 2 बार फिर 1 बार कर देना। तकलीफ के हिसाब से डोज और पोटेंसी लेना है। अगर ज्यादा तकलीफ है तो, अगर बड़े हैं या बुजुर्ग हैं तो 200 पोटेंसी भी ले सकते हैं, लेकिन 200 पोटेंसी को ज्यादा रिपीट नहीं करना है, उसे सिर्फ दिन में 1 बार लेना है। आप लोअर पोटेंसी 30 में लेंगे तो दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को सिर्फ 30 पोटेंसी का दीजिए। 200 potency it is advisable to take once in a day only for adults। इसका सारा मेडिसिन के बारे में जानते हैं, उसे प्रिवेंट कैसे करें। पहले हमने जैसे बताया, मस्कीटो, बैक्टीरिया, वायरस और पानी इसका कारण है, तो आपको वायरस से, मस्कीटो से और बैक्टीरिया से बच के रहना है। मस्कीटो के लिए आप मस्कीटो नेट यूज कर सकते हैं और घर के आसपास जितना अड़िया आवर्जना गंदा है उसको हमेशा साफ करके रखना चाहिए, जैसे आपको वायरस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन ना हो। नाउ वी कम टू द पॉइंट फॉर दुआ। अगर बहुत तेज बुखार है तो हम इसके लिए दुआ क्या करें। हम अपने सारे वीडियोज में दवे के साथ दुआ जरूर बताते हैं। हमारा मानना यही है और सबका भी यही अकीदा है, सफा अल्लाह देता है, सिर्फ हमारी कोशिश होती है। तेज बुखार के लिए दुआ है कलाम पाक का सूरे अंबिया पारा 17 आयत नंबर 69। कुल्ला या नारु कुनी बरदों सलामन अला इब्राहिम। इस आयत की थोड़ी सी बैकग्राउंड हम बता देते हैं। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो अल्लाह ने आग को हुक्म दिया, ए आग तू ठंडी हो जा और इब्राहिम के हक पर सलामती बन जा। आप भी इस आयत को पढ़कर मरीज पर दम करें और पानी फूंक कर पिलाएं और इसके साथ सिम्टम के हिसाब से दवा दें, इनसे अल्लाह आराम मिल जाएगा। ये था दुआ और दवा का डिटेल्स। आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करना, ताकि हम आपके लिए ऐसे इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना सकें। हमारा इस चैनल पर और दूसरा भी बहुत सारा इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज है, उसे भी ज़रूर वॉच करना और उसे भी लाइक शेयर करना। इससे आपका भी फ़ायदा होगा और दूसरों का भी। हमारा एक दूसरा चैनल है देसी खाने के नाम से, उसमें हम बिल्कुल इजी, सिंपल और झटपट बनाने वाला रेसिपी बताए हैं, उसे भी ज़रूर वॉच करना। वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हमेशा आपको खुश और आबाद रखे, आमीन। और हमें भी दुआ में याद रखना और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना, हमारी कोशिश आपको कैसा लगा। टेक केयर, स्टे हैप्पी एंड स्टे हेल्दी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, बाय।